दिल्ली एनसीआर के लोगों को जिस पल का बेसब्री से इंतजार था वो पल आ चुका है। जहां कल दिल्ली एनसीआर में झमाझम बारिश देखने को मिली, वहीं आज भी दिल्ली एनसीआर में झमाझम बारिश होगी। अभी भी आसमान पर बादलों का डेरा है। काले बादलों की ओट में सूर्य देवता कहीं छुप गए हैं। घटा ऐसी छाई है कि सुबह में ही रात जैसी फीलिंग आ रही है। बारिश के साथ चल रही ठंडी हवाओं ने मौसम को कूल कर दिया है, जिससे उमस भरी गर्मी से राहत मिली है। आईएमडी के मुताबिक 28 से 30 जून तक बारिश की संभावना है, यानी 28 जून को बारिश हो चुकी है और 29 और 30 को इसी तरीके से बारिश होगी और इस बारिश ने गर्मी के तेवर ढीले कर दिए हैं। तापमान 32 डिग्री पर आ गया है। एनसीआर इलाकों की बात करें तो नोएडा, गाजियाबाद, दिल्ली, यहाँ पर ठंडी हवाएं चल रही हैं और बारिश भी झमाझम हो सकती है।